नमस्कार दोस्तों, ये वीडियो उन लोगन के लाने आए जई हगे में बरसात में बहुत दिक्कत होत। तो ये वीडियो ही जरूर शेयर करब जई हगे में बहुत दिक्कत होती बरसात में ही किचिर-किचिर होत है खेतवा में हगे नहीं पावत आही। हम 3-4 दिन की मेहनत से ही एक बहुत अच्छी जगह ढूँढे हैं हगइयन के लाने। यहाँ बढ़िया हगे के एक नंबर की सुविधा गड़ही में पानी भरा है, बढ़िया टिहुरा है और गुलमेहंदी देख सकित हन, गुलमेहंदी तरी घुस के हक सकित है अपना पछे। यहाँ निःशुल्क बिना बिना पानी लेके इतनी अच्छी सुविधा ही इतना अच्छा सुविधा अपने घरों में न हो अपना के ही देख सकित पानी बरसे लागते और आगे के इन्फॉर्मेशन काल देवे।